तो पहले मैंने सोचा दाल चावल बनाते, फिर देखा तो बासी चावल पड़े रहे। फिर क्या, आज बनाएंगे शेजवान फ्राइड राइस। सच्ची बता रहे बहुत टेस्टी और इजी भी है। देखो सबसे पहले ऐसा 2-3 चम्मच तेल, उसमें टुकड़ा टुकड़ा लहसुन, टुकड़ा टुकड़ा अदरक, ये सबको अच्छे से भूनने का। फिर थोड़ा टुकड़ा टुकड़ा कांदा और वो हरा प्याज का ऊपर का प्याज वो भी डालने का। थोड़ा तीखे के लिए मिर्ची, ये सबको भी अच्छे से भूनने का। फिर मंडी में तुमको जो जो सब्जी दिखे वो डालने का। देखो ऐसा गाजर, बीन्स, पत्ता गोभी और 10-15 कलर का शिमला मिर्च, ये सबको हाई फ्लेम पे अच्छे से भूनने का। ये तू हंसता काहे को रे? कल बताया नहीं वो मंडी में। अभी देखो थोड़ा सोया सॉस और थोड़ा केचप और ये व्हाइट पेपर पाउडर, तुम्हारे पास नहीं तो काली मिर्च डालो, अच्छे से मिलाने का। अभी इसमें बासी चावल